ये कमांडो PG210-8 डेमो मिशन है। इसका पूरा कंप्लीट इलेक्ट्रिकल वायरिंग हार्नेस का रिमूव कर रहे हैं हम लोग। आप देख सकते हैं कैबिन के अंदर पूरा का पूरा वायरिंग का प्रॉब्लम है। वायरिंग पूरा गया हुआ है, पूरा डैमेज हो गया। वायरिंग पूरा हम लोग ये कंप्यूटर से लेके कैबिन के अंदर अभी हार्नेस रिमूव करेंगे। हार्नेस निकालने के बाद उसको अभी ऑन कर रहा हूँ मैं। डिस्प्ले में एरर कोड 03 आ रहा है। अभी F5 बटन प्रेस कर रहा हूँ। पूरा डिटेल्स मैं स्क्रीन पर शो कर रहा हूँ। जितने भी सारे एरर कोड ट्रबलशूट करना है। वायरिंग बनाने के बाद पूरा कंप्लीट ट्रबल शूट करके मशीन को चलाने का है। से मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। पीसी LSC PC का आप देख सकते हैं स्वानेट का कनेक्शन पूरा डिस्कनेक्ट है। LSC PC का ये मैनुअल बना दिए इन लोग। इसको हटा के पूरा ओरिजिनल सिस्टम बनाने का है। आप देख सकते हैं ये बोर्ड लगा हुआ है LSC PC का स्वानेट के पास। प्रेशर स्विच के पास पूरा वायरिंग डैमेज हो गया। बॉल बैंक स्वानेट के पास पूरा वायरिंग डिस्कनेक्ट होके है। इंजन वायरिंग हार्नेस तो सही है, लेकिन उसको भी बराबर करना है। ये पूरा हार्नेस देख सकते हैं आप। अभी पूरा इसको निकाल के रिकंडीशन बनाने का है। अभी बैटरी बॉक्स में देखेंगे। पावर रिले के पास और पूरा कंप्लीट वायरिंग ठीक नहीं है। आप देख सकते हैं पूरा कंप्लीट वायरिंग हार्नेस। अभी मैं खोल रहा हूँ, पंप कंट्रोलर तो रिमूव कर रहा हूँ। डबल 3
250 डाइवर्ट और फ्यूज बॉक्स रिले पूरा निकाल के वायरिंग पूरा निकालने का है। पूरा एयर वायर निकाल के वायरिंग पूरा बाहर के निकालने का है। आप देख सकते हैं बाहर को पूरा वायरिंग निकाल दी है। इसको सही करके निकालने का है। मेरे वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू फॉर वाचिंग। ये पहला पार्ट है, इसको पूरा रेडी करके दूसरा पार्ट में मैं वायरिंग लगा के आपको दूसरा वीडियो में पूरा डिटेल्स के साथ समझाऊंगा। थैंक यू सो मच।